हरिओम। मेरा नाम विजेश। मैं लगभग 20 मिनट में आई। 3 महीने से पोनो पोनो और शुक्राना, ओम शुक्राना। ओम शुक्राना का कर रहा हूँ। तो मेरे को जो है खांसी के साथ जोर से चक्कर आता था और मैं कई बार उसमें गिर के बेहोश भी हुआ। लेकिन जब से मैंने ये शुरू किया 3 महीने में मेरा अब वो सब चक्कर आना था खत्म हो गया। शुक्राना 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 शुक्राना। हरिओम। हरिओम।